देखिए बाहुबली इंडियन खींच रहा है सब। रस्सी को देखिए कितना मोटा रस्सी है, और ये रस्सी को यहाँ निकाल कर रख देंगे क्योंकि दूसरा मोटर के रस्सी इसमें नहीं हट पाएगा, इसलिए इसको इस मोटर वाला जितना रस्सी है यहाँ निकाल रहे हैं और दूसरा रस्सी उसमें फंस जाएगा। देखिए क्या मेहनत करना पड़ रहा है।